आज मैं आया हूँ अल्ट्रा माइल के टायर्स लगवाने में था। कल की वीडियो में आपने देखा होगा कि गाड़ी फुल मॉडिफाई होकर आई थी, एक्सपीडिशन रेडी होकर आई थी। तो आज उसमें टायर्स भी रखने वाले हैं। एंड आज मैं आया हूँ टायर्स शॉप नोएडा पे। तो अभी कौन सी टायर लगाने के बाद अच्छा दूसरी एक बात बताओ, एमटी हमारी गाड़ी में आज एमटी लगने वाले हैं। देखते हैं कैसे परफॉर्म करते हैं। कंबाइन तो हो जाएगा थोड़ा सा और एंटी टायर ये अपनी वाली पे एंटी लगेंगे। 80 हॉल्टन इसको लगेंगे। अभी एक कर तो भाई देखो अभी टायर के नट्स को लूज कर रहे हैं, फिर ये लॉय बाहर आएगा, टायर बाहर आएगा, उसके बाद हो जाएगा उस मशीन में, फिर टायर बाहर आएगा, फिर लॉय में टायर से लगेगा, फिर इसमें लगेगा। बहुत लंबा प्रोसेस है, आपको भी दिखाएंगे। इसमें भी नट्स लूज कर रहे हैं। इसका जो एक टायर ऑलरेडी निकल चुका है, तो अभी हमारी गाड़ी में निकलेगा। तो वैसे द कार इज लिफ्टिंग अप, गाड़ी लिफ्ट हो गई, अभी लिफ्ट हो गई, अब इसमें टायर। तो गाइस ये टायर के अंदर ऐसे होते हैं, स्क्रूज होते हैं, होती है आगे का सस्पेंशन। बहुत मिट्टी गई है गाड़ी के अंदर। अभी मैंने आपको दिखाया था ये वाला टायर भी निकल चुका है। इसमें सेम चीज़ है, बस गियर है, इसमें ब्रेक डिस्क नहीं है, एंड सस्पेंशन थोड़ा नीचे को है। तो अभी इस गाड़ी में टायर्स लगेंगे और उसके बाद कैसे लगता है हमारी गाड़ी के एंटी। तो आज सीधे से फिटिंग हो रही है यहाँ पे, एंड ये अभी 80 की फिटिंग हो रही है, अभी एंटी की हुई मशीन में से फिटिंग कर रहे हैं। जाएगा फिर वो गाड़ी में फिट है। ये टायर हटे तो ऐसे दिखे। तो वैसे ना एम्प्टी और फिटिंग अपनी गाड़ी में लगेंगे। एंड ये ज़्यादा ग्रूव से अलग से पता चल जाता है कि एम्प्टी है। सीरियसली ऐसे फिट होते हैं, ये मशीन है, इसमें अभी ये टायर घुसेगा लॉरी के अंदर। ये आपका नाम क्या है? एंटी फुल लग चुके हैं, 80 हैं अभी एंटी खड़ी लगने हैं 80 लग चुके हैं। आपको दिख रही होगी गाड़ी की कैसे आ रही है, अल्ट्रा माइल 4x4 80 फुल लगा के सीट। अभी हमारे एंटी वहीं पड़े, हमारी गाड़ी अभी ऐसी खाली पड़ी है, अभी इसमें भी लगेंगे एंटी। तो जब लगेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा।
guys, see, this is the final move of the car. And it's looking so much fantastic. Wow. See this. With my UM4x4 empty bull. अब इसकी चलने में एक बार परफॉर्मेंस चेक करते हैं, पता नहीं कैसी है, देखते हैं, लेट्स सी। वाह, भैया that's 81. ठीक है, अभी करते हैं, देखते हैं कैसे चलाने में कुछ। भगाओ भगाओ।